खराब खीर को देखकर ये बंटा डोटकर यहाँ आता है और इन सभी से वो खीर लेकर उसमें से तेल निकालकर उनको बताता है, जिससे तो ये सभी सोच में पड़ जाते हैं। लेकिन तभी ये बंटा खीर वहीं पर रखकर इन सभी को अपने साथ चलने को कहता है, जहाँ थोड़ी ही दूर जाकर बंटा इनको बॉक्सर की हालत दिखाता है, जिसका कारण बंटा उसी खीर को कहता है, जिससे तो ये सभी लोग डर जाते हैं और वो सभी लोग भागने लगते हैं, जिनका पीछा करते हुआ ये चालाक बंटा वही खीर लेकर भागता हुआ बॉक्सर के पास जाता है, जहाँ ये बॉक्सर भी चालाकी से उठकर बैठ जाता है। तभी ये दोनों वही बैठकर उस खीर को खाकर उसका मजा लेने लगते हैं और बड़े खुश होते हैं। लेकिन ये लोग उन दोनों को ऐसा करते देख लेते हैं, तभी भागकर वही जाते हैं जहाँ तो ये दोनों ने खीर साफ कर दी होती है। जिससे अब जो आगे हुआ उससे पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो ये दोनों बीमार होने